ठीक है आज कैसे हो आप लोग। आई होप आप लोग काफी अच्छे होंगे। दोस्तों आज की ये वीडियो स्पेशली उन लोगों के लिए है जिन लोगों ने भैया यूट्यूब पे व्हाट्सएप स्टेटस या रिंगटोन का चैनल ओपन कर रखा है, बना रखा है और उस पर लगातार काम करते ही जा रहे हैं, लेकिन अभी तक उनको ना ही बूस्टअप मिला है, ना ही उनकी कोई एक भी वीडियो वायरल हुई है। तो ये वीडियो स्पेशली उन लोगों के लिए है। मैं कुछ ट्रिक्स बताऊंगा, कुछ टाइटल्स आप लोगों को दूंगा, कुछ डिस्क्रिप्शन और टैग्स आप लोग बताऊंगा, जिन्हें यदि आप लोग अपने वीडियो में फॉलो करोगे, फ्रेंड्स अपने वीडियो में लगाओगे, यूज करोगे तो आप लोगों का वीडियो काफी अच्छा खासा वायरल होगा, काफी अच्छे खासे व्यूज भी आएंगे और आप लोगों का चैनल भी बूस्ट हो सकता है। सब कुछ वीडियो बता, लेकिन उससे पहले फ्रेंड्स यदि आप लोग वीडियो तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि आपको पता है हम जेन्युइन कंटेंट के साथ विश्वास भी देते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को शुरू कर लेते हैं। फ्रेंड्स देखिए, जिन लोगों ने व्हाट्सएप स्टेटस या रिंगटोन का चैनल बना रखा है उन लोगों को सिंपल शब्दों में बताना चाहता हूं। मान लीजिए वो व्हाट्सएप स्टेटस बनाए या रिंगटोन बनाए, आप अपने हिसाब से इन्वेस्ट कर लेना। देखिए मान लीजिए आपने किसी सॉन्ग्स का स्टेटस या रिंगटोन बनाया, तो उन लोगों को क्या टाइटल यूज करना है वो तो उन लोगों को पता होगा, ये आप लोग सब अच्छे जानते हो कि उस सॉन्ग को लिखना है, उस सॉन्ग का नाम लिखना है और उसके आगे फ्रेंड्स आप लोगों को यार रिंगटोन है तो रिंगटोन, स्टेटस आप लोगों को लिख देना। लेकिन उसके अलावा भी आप लोगों को बहुत कुछ करना होता है, टाइटल में बहुत कुछ लिखना होता है, लेकिन आप लोग बस उतना ही लिख के डिस्क्रिप्शन थोड़ा सा लिखते हो, टैग लिख लेते हो तो काम खत्म कर देते हो। तो इसी का होता है आप लोग वीडियो पे व्यूज नहीं आ पाते हैं, आप लोग वीडियो अच्छा खासा वायरल नहीं कर पाता, रैंक नहीं कर पाता है, सर्च इंजन में आ नहीं पाता है यूट्यूब के, तो आप लोगों को वीडियो सर्च में नहीं आता। तो अब आप लोगों को क्या क्या आप लोगों को टाइटल्स पहले लिखना है। सबसे पहले टाइटल्स बताऊंगा, फिर आपको डिस्क्रिप्शन बताऊंगा, फिर आपको टैग्स बताऊंगा। तो सबसे पहले टाइटल क्यों चलते, देखिए जो भी आप लोगों ने सॉन्ग्स लिया जिसपे आप लोगों ने स्टेटस या रिंगटोन बनाया, तो उस पे आप लोगों ने सबसे पहले उस सॉन्ग का नाम लिखना है, उसके आप लोगों को स्टेटस या रिंगटोन लिख देना जो भी आप लोगों की कैटेगरी है। देन उसके बाद आप लोगों को लिख देना सैड स्टेटस, रोमांटिक स्टेटस, न्यू स्टेटस 2020 है, न्यू रिंगटोन 2020। उसके आगे आप लोगों को स्लो मोशन रिंगटोन या स्लो मोशन रिंगटोन, ऐसे 3-4 टाइटल्स ऐसे हैं ये फ्रेंड्स, जिन्हें यदि आप लोग अपने हर एक वीडियोज पे आप लगाओगे ना, 10-15 वीडियो पे आपने लगा दिया ना, तो आप लोग वीडियो तो उड़ने से ही लग जाएगा फ्रेंड्स। आप लोग अपने वीडियो के टाइटल में लगा दीजिए, आप लोग अपने डिस्क्रिप्शन का इसका कीवर्ड बना लीजिए, डिस्क्रिप्शन में भी लगा दीजिए, क्वेरीज लगा दीजिए, टैग्स लगा दीजिए। बस उसके बाद क्या होगा ना कि आप लोगों का जो वीडियो जो काफी अच्छा खासा बूस्ट करेगा, और हाँ फिर बूस्ट करेगा उसके बाद आप लोगों की जो वीडियो है वो वायरल भी हो जाएंगी और आप लोगों का चैनल भी अच्छा खासा वायरल कर जाएगा, बूस्ट कर जाएगा। तो यही थी कुछ टैग्स, यही थी कुछ टाइटल, यही थी कुछ डिस्क्रिप्शन कीवर्ड्स, जिन्हें यदि आप लोग अपने वीडियो में फॉलो करोगे तो आप लोग अच्छा खासा बूस्ट करोगे। तो बस फ्रेंड्स आज वीडियो में इतना ही था। आई होप आप लोग वीडियो अच्छा लगा होगा। एक बात है कि मैं और यहीं पे क्लियर कर देता हूँ, यदि आप लोगों ने रिंगटोन या स्टेटस का चैनल बनाया है तो भैया मैं आप लोगों को तो मना तो नहीं कर रहा हूँ कि आप लोग बनाइए या ना बनाइए, क्योंकि भाई फिर आप लोग फिर डिमोटिवेट होकर मुझे ही गाली दोगे कि ये मुझे मना कर रहा है इसे चैनल बनाने से। लेकिन मैं ये भी नहीं कह सकता कि आप लोग स्टेटस या रिंगटोन के चैनल बनाइए, क्योंकि फिर मोनेटाइजेशन के टाइम बहुत ज्यादा दिक्कतें हो जाती हैं। तो बस फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। आई होप आप लोग वीडियो काफी नॉलेजेबल लगा होगा। फिर यदि आप लोग वीडियो नॉलेजेबल लगा हो, कुछ वीडियो सीखे हो, कुछ नॉलेज मिला हो, तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर अवश्य कर देना। और फिर जब मुझे नया विजिट किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बिल्कुल अवश्य प्रेस कर लेना, क्योंकि फ्रेंड्स इसी तरह के इंटरेस्टिंग नॉलेजेबल एंड मोटिवेशन वीडियो लाता रहता हूं और आगे भी लाता रहूंगा। चलिए फिर मिलते हैं किसी अगले वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे।